नमस्कार दोस्तों, आप लोग कैसे हैं। आशा करते हैं आप लोग बहुत अच्छे होंगे। आज मैं बहुत दिन के बाद मैं वीडियो बना रहा हूं। तो मैं वीडियो में बहुत बड़ा चीज़ तो नहीं, लेकिन बहुत छोटा चीज़ आपको दिखा रहा हूं। आप देख सकते हैं अमेजन से एक डिलीवरी आज मेरा आया है। ड्यूटी पर ही आया था, तो मैं उसे लेकर के आज आपके सामने अनबॉक्सिंग कर रहा हूं। मैं बहुत पहले, आज से करीब एक सप्ताह पहले अमेजन में एक ईयरबड्स ऑर्डर किया था, वो जो कि कुछ कारणों के कारण वो डिलीवरी नहीं कर पाया। फिर 2 दिन बाद मैंने फिर डिलीवरी किया, तो अमेजन वाले ने उसे रिजेक्ट कर दिया। फिर आज 2 दिन पहले अभी मैं ऑर्डर किया, तो अभी तुरंत मेरा आज डिलीवर कर दिया। तो मैं आपको दिखाना चाहता हूं कि इस बॉक्स में क्या है। कट पुश कर। तो आपके सामने मैं अनबॉक्सिंग कर रहा हूं। देखिए दोस्तों, कौन सा कंपनी का है मैं अभी तो खोल के देखा नहीं है, पर अभी मैं आपके सामने अनबॉक्सिंग कर रहा हूं। देखिए, फाड़ रहा हूं। आपको आप भी देखिए, आपको भी दिखा रहा हूं। देखो, ब्लेड तो मार दिया मैं, कट तो गया है। कितना शानदार पैकिंग किया है, बहुत अच्छा पैकिंग किया है अमेजन वालों ने। आपको दिखा रहा हूँ, वीडियो में लास्ट तक बने रहें। बहुत अच्छा प्रोडक्ट है। इसका कीमत लिया 999 रुपये। मैं आपको लिंक दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में। आपको मैं दिखा रहा हूँ, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा। ये 2026 जून महीना में लॉन्च हुआ है। ये ईयरबड्स है। ये ईयरबड्स मैं मंगाया था, मैं आपको दिखा रहा हूँ। अब मैं फाड़ रहा हूँ जल्दी से। स्टॉप कर। देखिए दोस्तों, जिसका इंतजार था वो निकल के रेडी हो गया। अब देखिए, नया है बोट। इसी के बारे में बात कर रहा था। इसमें आपको क्या क्या मिला है मैं आपको बता रहा हूँ। हमको थोड़ा कम दिखाई दे रहा है, इसलिए मैं बता रहा हूँ। एयरडॉप्स प्लस 222 इसका नाम है। अब इसमें बहुत सा फीचर दिया है। जैसे आपको दिखा दें, इसमें लिखा है 10 मिनट ASP चार्ज, 150 मिनट प्ले टाइम, 13 mm ड्राइवर, बोट सिग्नेचर साउंड, बोट स्पेशल ऑडियो, पावरफुल स्मार्ट साउंड, सनलेस मल्टीपल, एडवांस ब्लूटूथ 6.0, 20 mm लो। इतना मतलब बहुत सारा दिया है और छोटा छोटा अक्षर है। मैं अभी आपको इतना ही में बहुत अच्छा आप देखता हूँ अनबॉक्सिंग करके। ये तो मेरा ओपन नहीं हो रहा है, ब्लेड मारना पड़ेगा साइड में। ये देखिए, इधर से खुल गया, उल्टा साइड में खुल रहा था। मैं निकाल दिया हूँ। कितना अच्छा पैक किया है यार। ये देखो दोस्तों, इसमें तो चार्जिंग केबल दिया नहीं, केवल यही है। मैं इसी को ऑर्डर किया था। कितना अच्छा है, वाइट कलर का। तो वीडियो कैसा लगा दोस्तों, प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट करें, ताकि और वीडियो ऐसा ही लाते रहेंगे। और इसका मॉडल नंबर मैं बताना भूल गया। इसका मॉडल नंबर है बोट एयरडॉप्स प्लस 222।